بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. خداوند قدوس سورة آل عمران کی 19ویں آیت میں ارشاد فرما رہا ہے، بے شک اللہ کے نزدیک دین اسلام ہے، اور یہ یقینی ہے کہ جو چیز اللہ کے نزدیک ہے یا ہوتی ہے وہ بہت ہی اچھی ہوتی ہے، جو دور ہوتی ہے وہ بری ہوتی ہے۔ اور دین اسلام کی اچھائی کا اور اس کی خوبیوں کا اندازہ اس کے احکامات سے پتہ چلتا ہے جو خداوند قدوس نے اپنے انبیاء اور ائمہ کے ذریعے سے مومنین تک پہنچائے ہیں۔ دین اسلام میں سب سے پہلے اور جو رکھا گیا ہے اور جس کی سب سے پہلے تاکید کی گئی ہے وہ ہے طہارت۔ دین اسلام میں سب سے زیادہ انسان کی طہارت اور صاف ستھرے رہنے کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے۔ انسان اپنے آپ کو صاف رکھے، طاہر رکھے، پاک رکھے، اور اللہ نے انسان کی طہارت اور صفائی کے لیے دو چیزوں کو خلق کیا ہے، ایک پانی ہے اور دوسرے خاک۔ دیکھیے، نجاست دو طرح کی ہوتی ہے، ایک ہے حدث اصغر، دوسری ہوتی ہے حدث اکبر۔ حدث اصغر مثلا لیٹرک پیشاب، ری کا خارج ہو جانا، ریت، یہ سب چھوٹی نجاستیں ہیں جن کے لیے صرف اور صرف وضو کافی تھا۔ حدث اکبر حالت جنابت میں چلے جانا، انسان کا انتقال ہو جانا، اور خواتین کے نجاسات جیسے کہ حیض ہے، نفاس ہے، استحاضہ، یہ سب حدث اکبر میں آتا ہے جس کے لیے وضو کافی نہیں، غسل واجب۔ ان دونوں کی طہارت، ان دونوں کے لیے اللہ نے رکھا ہے پانی کو، وضو کے لیے پانی اور غسل کے لیے بھی پانی کا ہونا ضروری ہوتا ہے۔ لیکن اگر انسان کہیں ایسی جگہ پر موجود ہے کہ اس کے پاس پانی موجود نہ ہو، تو اللہ نے اس جگہ پر رکھا ہے انسان کی طہارت کے لیے خاک۔ وضو اور غسل کے بدلے انسان طاہر ہوگا خاک سے، وہ بھی تیمم کے ذریعے سے۔ پہلے آپ یہ جان لیجئے کہ تیمم کی چھ شرطیں ہیں، سات شرطیں ہیں جو تیمم واجب ہوتا ہے۔ ایسا نہیں کہ انسان آسانی سے تیمم کر لے، نہیں، سات شرائط ہے تیمم کی باقاعدہ، اگر یہ موجود ہے تب انسان جا کر تیمم کرے گا۔ پہلی شرط ہے پانی کا نہ ہونا۔ اگر انسان کے پاس پانی موجود نہیں ہے تو ایسی کنڈیشن میں وہ تیمم کرے گا اور وضو کے بدلے تیمم کرے گا یا غسل کے بدلے تیمم کرے گا۔ اگر غسل اس پر واجب ہے تو غسل کے بدلے تیمم کرے گا، اگر وضو کرنا ہے ویسے پاک ہے اور نماز پڑھ رہی ہے اور وضو نہیں ہے تو وضو کے بدلے تیمم کرے گا۔ لیکن اتنا یاد رہے کہ نماز جو آپ پڑھیں گے تیمم سے وہ اول وقت میں نہیں پڑھیں گے۔ ہمیں اگر یہ اطمینان ہے، جیسے کہ شہروں میں کچھ جگہ پر، جیسے ہمارے اس دلی کے علاقے میں کچھ جگہ پر
टाइम बंधा हुआ है, टाइम है कि इस टाइम में पानी सुबह को आना है और शाम में इस टाइम तक पानी का आना है, उसके दरमियान पानी नहीं आएगा, पानी नहीं है हमारे पास मौजूद और हमें ये इत्मीनान है, मसलन वक्त है जोहरेन का और हमें ये इत्मीनान है कि पानी जोहरेन के आखिरी वक्त से पहले पहले आ जाएगा, तो अब हम तयम्मुम करके नमाज नहीं पढ़ेंगे बल्कि आखिरी वक्त तक हम इंतज़ार करेंगे और वुजू से ही नमाज पढ़ेंगे। लेकिन अगर हमें ये इत्मीनान है कि 2 रोज़ तक पानी नहीं आएगा, तो अब हमें तयम्मुम से अव्वल वक्त में नमाज अदा करनी होगी। अच्छा, अगर हमें ये इत्मीनान है 2 रोज़ तक पानी नहीं आएगा और हमारे पास पानी मौजूद भी नहीं है, और हमें ये इत्मीनान भी है कि 2 रोज़ तक पानी नहीं आएगा, हमने अव्वल वक्त में तयम्मुम किया, नमाज हम पढ़ने लग गए, लेकिन एक साहब हैं कि अभी हम जोहर की नमाज से ही फारिग हुए थे, एक साहब हैं कि इतना ही पानी भले ही लेकर वो आ गए हों कि जिससे हम वुजू कर सकें, तो अब हम असर की नमाज इस तयम्मुम से नहीं पढ़ेंगे बल्कि हमारा ये तयम्मुम बातिल हो जाएगा और हमें नमाज असर वुजू कर कर अदा करनी होगी। खैर, पहली शर्त है पानी का ना होना, यानी कि हमें इत्मीनान है कि पानी नहीं है हमारे पास और नहीं मिल सकता है, तो हम तयम्मुम कर कर नमाज अदा करेंगे। अगर वुजू करना है हमें या गुस्ल करना है, तो हम तयम्मुम कर कर नमाज अदा करेंगे। दूसरी शर्त है कि पानी तो मौजूद है लेकिन इतने फासले पर मौजूद है कि हमें डर हो, खौफ हो कि हम पानी लेने के लिए जाएंगे, तो रहजन, डाकू, चोर, लुटेरे, डकैत हमारा माल या हमारी जान को नुकसान पहुंचाएंगे, तो इस कंडीशन में भी हम तयम्मुम कर कर नमाज अदा करेंगे। तीसरी कंडीशन, हमें ये डर हो कि पानी हमारे लिए मुजिर है, पानी तो है हमारे पास मौजूद, एक बुजुर्ग है मसलन, बुजुर्ग है माशाल्लाह, जो पांचों वक्त के नमाज में पांचों वक्त के नमाजी हैं, पांचों वक्त की नमाज के पाबंद हैं और उनकी नमाज किसी भी हालत में कज़ा नहीं होती है, सर्दी का मौसम है और उन्हें ये भी ख़तरा है कि अगर वो वुजू करके नमाज अदा करेंगे तो वो बीमार पड़ जाएंगे, तो अब ऐसी कंडीशन में वो वुजू से नमाज नहीं पढ़ सकते हैं बल्कि तयम्मुम करेंगे और नमाज अदा करेंगे। तीसरी शर्त है कि पानी इंसान के लिए मुजिर हो, नुकसानदेह हो, तो इंसान वुजू पानी होने के बावजूद भी वुजू या गुस्ल नहीं करेगा बल्कि तयम्मुम कर कर नमाज अदा करेगा। चौथी शर्त, पानी इतना हो सिर्फ और सिर्फ कि हम अपनी प्यास बुझा सकें, या जो हमारे अहले खाना हैं जिनकी जिम्मेदारी हमारे सर पर है, जिनकी जान माल की हिफाजत हमारे जिम्मे है, हम उनकी प्यास बुझा सकें और उसके अलावा पानी ना हो, तो ऐसी कंडीशन में, यहाँ तक कि क्योंकि इस्लाम एक बहुत ही अच्छा दीन है, तो आप ये देखिए कि इस्लाम ने कितनी आसानी की है और कितनी रहमदिली इस्लाम के अंदर पाई जाती है, कितनी खूबियाँ इसके अंदर हैं। यही नहीं कि आप के अहले खाना प्यासे हों या आप प्यासे हों, बल्कि आपके पास वुजू का पानी मौजूद है और नजीसुल ऐन जानवर मिसल कुत्ता जुबान लटकाए हुए, गर्मी का मौसम है, जुबान बाहर लटकाए हुए प्यासा आपके सामने आ जाए, तो ऐसी कंडीशन में भी आप वुजू कर कर नमाज नहीं पढ़ सकते हैं बल्कि आप तयम्मुम करेंगे, उसकी प्यास बुझाएंगे और तयम्मुम करेंगे। चौथी शर्त थी इतना पानी मौजूद हो कि हम अपनी और अपने अहले खाना की या जिनकी जिम्मेदारी हमारे सर पर हो, जिनकी जान माल की हिफाजत हमारे जिम्मे हो, उनकी प्यास बुझा सके, इस सिर्फ इतना पानी हमारे पास मौजूद हो, तो अब हम सिर्फ ऐसी कंडीशन में भी तयम्मुम कर नमाज अदा करेंगे, तयम्मुम करेंगे ऐसी कंडीशन में भी। पांचवी शर्त, पानी तो हो लेकिन इतना हो कि मसलन हमारा लिबास नजीस है या हमारा जिस्म नजीस है,
पानी हमारे पास इतना मौजूद है कि हम लिबास या जिस्म को पाक कर सकते हो या फिर गुस्ल या वुजू कर सकते हो, सिर्फ इतना पानी हमारे पास मौजूद है। तो अभी इस कंडीशन में हम अपने लिबास या जिस्म को पाक करेंगे, अगर लिबास नजिस है तो लिबास को पाक करेंगे, और जिस्म नजिस है तो जिस्म को पाक करेंगे, गुस्ल करेंगे। या इतना जैसे मसलन कि एक बाल्टी पानी है और हम उससे हालत जनाबत में हम हैं और हम हमारे पास इतना पानी मौजूद है कि उससे हम गुस्ल जनाबत ले सकते हैं, तो हम हालांकि यहाँ पर तो गुस्ल जनाबत हमने जो कहा तो गुस्ल जनाबत से नमाज भी अदा हो जाती है। मसलन सिर्फ हमें नहाना है, हमारा जिस्म पर बच्चे ने टॉयलेट कर दिया है, गोद में हमने शेर खार बच्चे को लिए हुए हैं हम, और उसने हमारे गोद में आगोश में टॉयलेट कर दिया है, हमारा जिस्म नजिस हो गया, लिबास नजिस हो गया है, और अब हम पर लाजिम है कि जिस्म भी पाक करें लिबास भी पाक करें, और इतना पानी हमारे पास मौजूद भी है, तो इस कंडीशन में हम सिर्फ और सिर्फ अपने जिस्म और लिबास को पाक करेंगे और नमाज हम तयम्मुम से अदा करेंगे। छठी शर्त, पानी मौजूद हो लेकिन ऐसा पानी हो जिसका इस्तेमाल करना नाजायज है, या ऐसे बर्तन में मौजूद हो जिसका इस्तेमाल करना नाजायज हो, मसलन गसली पानी हो या बर्तन गसली हो, तो ऐसी कंडीशन में हम तयम्मुम करेंगे। सातवीं शर्त, पानी मौजूद है लेकिन वक्त इतना ज्यादा तंग हो कि हम या तो नमाज अदा कर सकते हैं या फिर वुजू कर सकते हैं या गुस्ल कर सकते हैं। मसलन असर का वक्त है, वक्त आखिर है, और असर के वक्त में सिर्फ नमाज असर पढ़ी जाती है, जोहर नहीं पढ़ी जाएगी कि हम पहले जोहर पढ़ें, क्योंकि वक्त सिर्फ असर का बचा है। तो जो नमाज जिस नमाज का वक्त बचा हुआ है उस नमाज को आप पहले अदा करेंगे। तो अब इस सिचुएशन में हम ये करेंगे कि तयम्मुम करेंगे और तयम्मुम करकर हम नमाज अदा करेंगे। सात शर्त आपके सामने हमने बयान की है। पहली शर्त दोबारा सुन ले, पहली शर्त पानी ना हो, दूसरी शर्त पानी इतने फासले पर हो कि हमें खौफ हो कि हम लेने जाएंगे तो जान माल को हमारी खतरा हो सकता है, तीसरी शर्त पानी हो लेकिन नुकसानदेह साबित हो कि सर्दी का मौसम है अगर हम वुजू करेंगे तो बीमार पड़ जाएंगे, चौथी शर्त पानी हो लेकिन इतना हो कि हम अपनी प्यास बुझा सकते हों या अहले खाना जिनकी जिम्मेदारी हमारे सर पर है उनकी प्यास बुझा सकते हों या वुजू कर सकते हों, तो प्यास बुझाएंगे और नमाज तयम्मुम से अदा करेंगे। पांचवी शर्त पानी हो लेकिन ऐसा हो जिसका इस्तेमाल नाजायज हो, मसलन गसली पानी हो या बर्तन गसली हो। छठी शर्त पानी हो लेकिन वक्त तंग हो। और अच्छा, ये सात शर्तें आपके सामने बयान की हैं। अच्छा, सातवीं शर्त पानी हो लेकिन इतना हो कि लिबास या जिस्म पाक कर सकते हैं या वुजू या गुस्ल कर सकते हैं, सिर्फ इतना हो, तो ऐसी कंडीशन में हम लिबास और जिस्म को पाक करेंगे और तयम्मुम से नमाज अदा करेंगे। ये सात शर्तें हैं, तब जाकर आप तयम्मुम करेंगे, उससे पहले आप तयम्मुम नहीं कर सकते। ऐसा नहीं कि सर्दी का मौसम है और कड़ाके की ठंड पड़ी हुई है और हमारा दिल ही नहीं कर रहा है कि हम पानी में हाथ दें, तो अब ऐसी सिचुएशन में ये नहीं आपने सोचा कि आपको इजाज़त है, शरीयत ने आपको इजाज़त दे दी कि आप तयम्मुम कर कर नमाज अदा कर लेंगे। पानी ठंडा ज़रूर है लेकिन नुकसान नहीं पहुंचाता है, पानी भी मौजूद है, सारी चीज़ें हैं आपके पास, तो ऐसी कंडीशन में आप तयम्मुम नहीं कर सकते हैं बल्कि वुजू ही करेंगे और वुजू से नमाज अदा करेंगे, तयम्मुम नहीं कर सकते। अब तयम्मुम आपको करना किन चीज़ों पर है ये आप देखिए। पहले तो पाक मिट्टी, मिट्टी पर, ढेले पर, रेत पर और पत्थर पर, इन चीज़ों पर तयम्मुम किया जा सकता है। अगर मिट्टी मौजूद है तो किसी और चीज़ को आप तरजीह नहीं देंगे, मुकदम नहीं रखेंगे, मिट्टी पर ही तयम्मुम करेंगे आप। अच्छा, अगर ये सब चीज़ें भी मौजूद ना हो तो जो गर्द, कालीन, बिस्तर, फर्श या हमारे लिबास में आ जाती है तो उस पर भी तयम्मुम किया जा सकता है। इन चीज़ों पर तयम्मुम करना जायज़
है, लेकिन ये आखिरी कंडीशन है जब कुछ भी आपके पास मौजूद ना हो। अब हमें जानना है कि तयम्मुम करेंगे कैसे, तयम्मुम का तरीका है क्या। तो देखिए, तयम्मुम का तरीका ये है कि अगर आप बदले वुजू के तयम्मुम कर रहे हैं तो एक मरतबा पहले अगर आपके हाथ में अंगूठी वगैरह है तो इसे आप उतार लें तो ज़्यादा बेहतर है। हाथ में कोई अंगूठी वगैरह ना हो तो ज़्यादा बेहतर है, उतार लें तो बेहतर है। अब आप करेंगे ये दोनों हाथों को एक ज़र्ब लगाएंगे खाक पर, और अगर ज़्यादा लग गई है तो हल्का सा झाड़ लेंगे। पहले नियत करेंगे, ये याद रखिए, नियत करेंगे तयम्मुम करता हूँ, अगर आपको वुजू के बदले करना है तयम्मुम करता हूँ बदले वुजू के वास्ते नमाज के क़ुर्बतन अल्लाह। और इसके साथ आप एक बात ये याद रखिएगा, अक्सर देखा जाता है कि नमाज में की नियत हो, वुजू की नियत हो, गुस्ल की नियत हो, तो मोमिनीन, क्योंकि अरबी ज़ुबान हमारे हिंदुस्तान की अरबी ज़ुबान नहीं है तो इस वजह से इल्लल्लाह काफ़ी लोग कह देते हैं। मसलन वुजू करता हूँ क़ुर्बतन इल्लल्लाह, अगर इल्लल्लाह कह दिया तो सब ख़त्म हो गया। इल्लल्लाह सिर्फ और सिर्फ कलमे में है, ला इलाहा इल्लल्लाह सिर्फ और सिर्फ कलमे में है, नहीं है कोई खुदा अल्लाह के सिवा। अच्छा, यहाँ पर लफ्ज़े इल्लल्लाह है, इल्लल्लाह इल्लल्लाह नहीं है। आप क्या करेंगे, तयम्मुम करता हूँ बदले वुजू के वास्ते नमाज के क़ुर्बतन इल्लल्लाह, और इसके साथ दोनों हाथों को खाक पर मारेंगे, अगर ज़्यादा लग गई है तो हल्का सा झाड़ लेंगे आप, और दोनों हथेलियों को मिलाकर, दोनों हाथों को मिलाकर, इस तरह से दोनों हाथों को मिलाकर, ये जहां आपके बाल नहीं, जहां आपके बाल ये खत्म हो गए हैं, इस जगह से आप अपने दोनों हाथों की हथेलियों को मिलाकर रखेंगे और थोड़ा ऐसे खींचेंगे। अबरुओं पर आपको मसा करना है, पूरे चेहरे पर नहीं करना, अबरू और नाक का मसा करना होता है, इसमें सिर्फ और सिर्फ और कुछ नहीं करना होता है। किस तरह से करेंगे, थोड़ा इधर ये नाक का मसा करेंगे, बस अबरू और नाक का, पेशानी अबरू और नाक का मसा सिर्फ। अगर वुजू के बदले आप तयम्मुम कर रहे हैं तो एक ही ज़र्ब काफी है, खाक पर एक ज़र्ब मारना काफी है। पहले हमने ये मसा कर लिया, फिर हमने हाथ को इस तरह से उल्टे हाथ से सीधे हाथ की पुश्त का मसा, और सीधे हाथ से उल्टे हाथ की पुश्त का मसा, ये हमने इस तरह से ये कर लिया। ये तो तयम्मुम है वुजू के बदले था, ये तयम्मुम जो था ये वुजू के बदले था। अब गुस्ल के बदले अगर आप तयम्मुम कर रहे हैं तो एक मसा दो ज़र्ब लगानी होंगी आपको, एक ज़र्ब लगाएंगे यानी कि एक मरतबा खाक पर हाथ मारेंगे, पेशानी अबरू और नाक का मसा करेंगे, दूसरी मरतबा हाथ मारेंगे खाक पर तो दोनों हाथों की पुश्त का मसा करेंगे। ये बदले वुजू और बदले गुस्ल तयम्मुम। ये याद रखिए कि अगर आप गुस्ल के बदले तयम्मुम कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे, इसी तरह से जैसे वुजू के बदले आपने कहा है कि मसलन तयम्मुम करता हूँ बदले गुस्ल के क़ुर्बतन इल्लल्लाह, और अगर तयम्मुम करता हूँ बदले गुस्ल के वास्ते नमाज के क़ुर्बतन इल्लल्लाह, इसके साथ दोनों हाथों को खाक पर मारेंगे, पेशानी और नाक का मसा, अबरूओं का और नाक का मसा करेंगे, दूसरी मरतबा ज़र्ब दोनों हाथों को खाक पर मारेंगे, और इस तरह से के उल्टे हाथ से सीधा हाथ की पुश्त का मसा, सीधा हाथ से उल्टा हाथ की पुश्त का मसा करेंगे। ये है वुजू और गुस्ल के बदले तयम्मुम करने का तरीका।